हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं आईटेल मोबाइल में फ़ोन पर बात करने पर जब स्पीकर ऑन करते हैं तो आवाज़ नहीं जाती है तो कैसे सही करेंगे। तो इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं उस सेटिंग्स में आ जाएंगे, इसी सेटिंग्स में आना है और अब फ़ोन ऐप को खोजना है जिससे फ़ोन लगाते हैं। तो हम आते हैं नीचे, देखिए यहाँ पर ऐप आ चुका है, इस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और अब यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। ऐसा करने से आपका कोई भी नंबर डिलीट नहीं होगा। तो अब आना है बैक और अब यहाँ पर परमिशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और नीचे आ जाना है। अब चेक करना है जो परमिशन अलाउ नहीं रहेगी उस परमिशन को अलाउ करना है। जैसे कि यहाँ पर नॉट अलाउ लिखा है, इसके नीचे जो भी परमिशन है अलाउ नहीं है, तो हम इन पर क्लिक करते हैं। अब ऊपर अलाउ का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते हैं और बैक आते हैं तो देखिए परमिशन अलाउ हो गया। इस तरह से चेक करके सभी परमिशन को अलाउ कर देना है। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने सभी परमिशन को अलाउ कर दिया। इतना करने के बाद अब बैक आना है होम स्क्रीन पर और अब अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। जैसे ही इतना कर लेंगे जो भी प्रॉब्लम रहेगी सब ठीक हो जाएगी, फिर आप फ़ोन पर बात कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इस तरह सही हो जाएगा। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।